हेलो दोस्तों, नमस्कार। और अभी हम हैं देहरादून में। और ये जो जगह आपको सामने दिखाई दे रही है, ये जो पहाड़ है, इसको बोला जाता है विपासना, जहाँ शोर शराबा मना है। और बाहर से जापानीज़ वगैरह विदेशी लोग आकर के इसमें योग साधना करते हैं। तो बहुत बढ़िया, शानदार, ज़बरदस्त, खूबसूरत ये नज़ारा है। और नदी में पानी की कलकल की आवाज़, मधुर ध्वनि सुन सकते हैं। और बहुत शांत, सुहाना, जबरदस्त प्राकृतिक सौंदर्य से सराबोर ये नज़ारा है विपासना। देहरादून अगर आप आएँ तो कभी इस पीसफुल मोमेंट का भी आनंद ज़रूर लीजिएगा।